Hello, good morning. Good morning. Tell about yourself. I am Anjum Khan. I am from Delhi and we are here for Sound of Forest 2 workshop, and it's a very amazing interactive workshop. और Did you like Sound of Forest 2? yes, I really like Sound of Forest 2 but मैं तो पहली बार ही आई हूँ, but ये second part है, लेकिन I really feel amazing and आप लोग ने जितना सपोर्ट किया हम लोगों को यहाँ पर, और इतना मतलब मैंने इतना एडवेंचर नहीं किया था जितना इसमें आके किया है। यहाँ पे घूमे फिरे, काम किया एक साथ मिलके, वो चीज़ इसका बेस्ट पार्ट है। Okay. I will ask you little brief. What is the best part of Sound of Forest 2 you feel here? साउंड ऑफ फॉरेस्ट 2 का जो बेस्ट पार्ट है वो मुझे लगा कि एक जैसे नेचर के साथ अपने आप को जोड़ के, और किस तरह से एक आर्टिस्ट का आर्ट या कला निकलती है कैनवस पे, क्या निकलता है वो आप लोगों ने हम जैसे आर्टिस्ट को यहाँ पे लेके आए और उसको दिखाया। नेचर सब अपनी तरीके से करो, एक फ्रीडम दिया काम करने का, वो बहुत बेस्ट पार्ट मुझे लगा। और जो हमने एक दूसरे के बारे में बात की, एक दूसरे का आर्ट जाना, जर्नी उसकी पता की, वो बहुत अच्छा पार्ट लगा। And that to be pandemic period. यस, और पेंडेमिक पीरियड में आर्टिस्ट ने कैसे सरवाइव किया, ये सब हमने एक दूसरे से बातें की। ये बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है कि एक चारों तरफ पहाड़ों के बीच में बैठ के और हम आपस में आर्ट की बात कर रहे हैं, एक दूसरे के फीलिंग्स और कला का महत्व जान रहे हैं, तो वो बहुत बड़ी बात है। Thank you, Anjum. You have taken time to hear. Looking forward to see you in the next. बट मैं सच में आपका समित जी को थैंक यू कहना चाहूँगी कि वो यहाँ पे लेके आए हम लोगों को और इतना अच्छा ऑर्गेनाइज किया सब कुछ, और काम करने के लिए इतना इनकरेज किया। अच्छी बात है कि वो बहुत अच्छा लगा। That's Thank my you pleasure. so It's my much. pleasure. Thank you, Anjum. Thank you.